हेलो गाइस, दिस इज़ ऑफिशियल्स। तो आज हम अनबॉक्स करने जाने वाले हैं नॉइस कलरफिट प्रो 2 वॉच। फिट वॉच है, तो देखते हैं। वो बड़े से बॉक्स में छोटा सा बॉक्स, नॉइस कलरफिट प्रो 2, बहुत ही प्यारा सा छोटा सा बॉक्स है, बहुत ही सेफ। हम अभी इसे अनबॉक्स करने जा रहे हैं। वाओ, लुक एट दिस, बहुत ही क्लासी सा पैकिंग, बहुत ही प्यारी सी दिख रही है। हम देखते हैं इसके अंदर और क्या क्या है। वैसे इसमें फीचर्स तो बहुत सारे दिए हैं, हम आज देखेंगे इसमें क्या फीचर्स हमें मिलते हैं और इसकी क्या रेटिंग होती है। बहुत ही प्यारे से केस में आता है। गेट दिस, इट इज़ फुल प्रोटेक्टेड, बहुत ही सेफ्टी पैकिंग के साथ में आता है ताकि आपको प्रोडक्ट डैमेज ना हो। नॉइस सही में बहुत अच्छी प्रोडक्ट के साथ में बहुत ही अच्छा डिलीवरी और सेफ्टी के साथ में आपको प्रोडक्ट पहुंचाता है। बॉक्स में इसके साथ में है वारंटी कार्ड। लुक एट दिस, साथ ही में एक छोटा सा ज्ञान, साथ ही में आता है चार्जिंग केबल। ये मैग्नेटिक चार्जिंग केबल है, देखिए। इसके बेल्ट्स पॉलीकार्बोनेट है, बहुत ही हाई क्वालिटी रबर से बने हुए इसके बेल्ट्स हैं। इसका मेन यूनिट हम बाहर निकालेंगे, तो इसका मेन यूनिट है डायल। हम इसे देखते हैं। तो देखिए गाइस, स्क्रीन, तो हमें इसे चार्ज करना पड़ेगा और फिर ये वॉच स्टार्ट हो जाएगी। तो लेट्स चार्ज, और मैं आपको ये वॉच स्टार्ट करके दिखाता हूँ और फिर आपसे शेयर करता हूँ इसमें क्या क्या फीचर्स। तो गाइस, हमने वॉच स्टार्ट कर ली है। इसमें आप बहुत सारे डायल्स कस्टमाइज़ कर सकते हो और बहुत ही अच्छा सा इसका लुक है, बहुत स्टाइलिश है। हम इसे अपने बेल्ट्स लगाते हैं और देखते हैं ये हाथ में कैसा लगेगा। बहुत ही लाइट वेट है, शायद ही आपको फील होगा कि आपके हाथ में इतना अच्छा और इतने फीचर वाला कोई गैजेट। सो लेट्स ट्राई इट। सो गाइस, इसको सील निकालेंगे। वाओ, लुक एट दिस, इट्स डैम क्यूट। 1.3 इंचेस डिस्प्ले, IPS टच स्क्रीन, बहुत ही अच्छी क्लियरिटी देगा। साथ में बहुत ही फ्रेंडली सेटअप है। सो गाइस, वॉच मैंने सेट कर ली है, इसके बेल्ट्स कनेक्ट कर लिए हैं और ये बहुत ही अच्छा लाइट वेट लुक, लाइट वेट फील और बहुत ही प्यारा सा लुक्स दे रहा है। इसमें आप कस्टमाइज डायल्स डाल सकते हो। इसमें बहुत सारे फीचर्स है, जैसे कि फिटनेस ट्रैकिंग, आपके स्टेप्स ट्रैक करता है, आपके कैलोरीज बर्न कितने हुए वो ट्रैक करता है और बहुत सारे और फीचर्स हैं। आप इसे ज़रूर खरीदिए और ट्राई कीजिए, इट विल गिव अ ग्रेट एक्सपीरियंस। आप सोच रहे होंगे कि मैंने ये बेल्ट कैसे लगा लिया, इसके लिए तो वॉच के शॉप में जाना पड़ेगा। नहीं गाइस, ऐसा कुछ नहीं है। इस बेल्ट्स में हैंडी क्लिप्स दिए हुए हैं। ये आता है बहुत ही इजी से पिंस के साथ में, बहुत ही फ्रेंडली पिंस है। आपको जस्ट इसके पिंस क्लिप्स को ऐसे नीचे प्रेस करना है और अटैच करना है। बहुत ही सिंपल सा इसका
इसका सेटअप है। बहुत ही ईजीली आसानी से बन गई। बहुत लाइट वेटेड है और ये आती है 10 डेज का यूजेबल बैटरी लाइफ और 45 डेज का स्टैंड बाय बैटरी लाइफ। इसके साथ में 150 mAh का बैटरी है और 1.3 इंचेस का इसका डिस्प्ले है, IPS टच स्क्रीन और बहुत ही प्यारा, बहुत ही क्लियर डिस्प्ले है इसका। होप यू गाइज एंजॉय दिस गैजेट। आई जस्ट लव नॉइस ने सही में बहुत अच्छे गैजेट्स बनाए हैं गाइज। आई रिकमेंड यू टू चूज नॉइस। सो गाइज यूज दिस गैजेट एंड शेयर योर एक्सपीरियंस हाउ दिस गैजेट फील्स। गाइज ये वीडियो अगर पूरा देखे हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं इससे और अच्छे गैजेट्स का रिव्यू और स्पेसिफिकेशंस आपसे शेयर कर सकूँ। कोई भी प्रॉब्लम्स हो तो मैं आपसे शेयर कर सकूँ। इस गैजेट के बारे में मैं सब कुछ आपको बता चुका हूँ। अगर इसके रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो और मैं आपके कमेंट्स पे रिप्लाई ज़रूर दूँगा। गाइस इसकी कनेक्टिविटी रिलेटेड जो कोई भी क्वेरीज हो मैं आपको उससे रिजॉल्व करके दूँगा और आपको नेक्स्ट वीडियोज़ में आपको वो बात शेयर करूँगा। गाइस इसकी कनेक्टिविटी बहुत ही ईजी है। जस्ट एक नॉइस का ऐप डाउनलोड कीजिए और यह आपका नॉइस कलरफिट प्रो 2 गैजेट आपके सेल फ़ोन से कनेक्ट हो जाएगा। यह आपके सेल फ़ोन से सारा डाटा शेयर करेगा और आपको इंफॉर्मेशन देगा आप कितना स्टेप्स चले हैं, आपके पर डिस्टेंस कितना ट्रैवल करे हो, आपका कैलोरीज कितना बर्न हुआ है, या आपका पूरा बॉडी फिटमेंट जितना भी डाटा है वो सब आपके सेल फ़ोन से शेयर करेगा और आपको बताएगा। गाइस आई रिकमेंड यू दिस गैजेट फॉर यू फिट लाइफ, फिट एंड हेल्दी लाइफ। Good night guys, see you later in next video. Hope you enjoy this video. Thank you.